दोस्तों फिर से स्वागत है आपका नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ ऑनर 7S है आपके पास या फिर कोई और सीरीज़ है तो इसमें आप यहाँ पे मैसेज टोन कैसे चेंज कर सकते हैं या फिर मैसेज रिंगटोन कैसे चेंज कर सकते हैं। तो जब आप यहाँ पे डायल पैड पे जाते हैं यानी कि आप मैसेज बॉक्स पे जाते हैं तो यहाँ पे इस टाइप से ऑप्शन आता है। तो आपको 3 डॉट पे जाना है, सेटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप इस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे आपको इस टाइप से ऑप्शन देखने को मिलेगा। जो ये साउंड का ऑप्शन है, साउंड पे आप क्लिक कर लेंगे। इस टाइप से आपका ये वाला सिस्टम नोटिफिकेशन टोन लगा हुआ है। आप चाहें तो ये वाला लगा सकते हैं, ये वाला लगा सकते हैं या फिर कोई और लगा सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद आपको यहाँ पे चेक मार्क पे क्लिक कर देना है। तो आपका यहाँ पे साउंड चेंज हो चुका है और वाइब्रेशन चाहिए तो आप ऑन रहने देंगे इसको। वाइब्रेशन नहीं चाहिए तो आप इसको ऑफ़ कर देंगे। अगर नोटिफिकेशन लाइट आपको चाहिए तो ब्लिंक लाइट आप ऑन रहने देंगे, अदरवाइज़ इसको ऑफ़ भी कर सकते हैं यहाँ से। बस इतनी सेटिंग आप कर लेंगे तो इस टाइप से आप यहाँ पे मैसेज टोन या फिर रिंगटोन चेंज कर सकते हैं अपने मोबाइल की। तो आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।